Yes, good evening, students. I hope you are able to listen to me properly. Hi, everyone. Yes, yes. Good evening, Priyanshu. Yes, good evening, students. So, in this today's live session, we'll be discussing about the analysis for the today's MCA entrance examination. Okay, so these are the questions that we'll be discussing about, you know, slot 1 and slot 2 examinations. So, I had the examination, I had given the examination in the morning slot. Okay, so we'll be discussing about, yes, yes, good evening everyone, a very good evening to everyone. And we'll be going to discuss the questions, guys, from the MCA computer sections that had appeared in the, you know, computer section. So let me tell you that we had, for the MCA, we had the jumbled, the question paper was jumbled, okay. So there was not any sectional differentiation. So sare hi section, jaise, you know, logical reasoning, English ka section, maths, advanced maths ka, and as well as computer. So all the questions were, you know, jumbled. Wo sare sequence mein the. To jo bhi kal attempt karne wale exam, aapko aapki strategy plan out karna hai, how you are going to proceed for the examination, okay. So let's get started with the questions that had appeared in the today's slot 1. Okay, so see guys, before we start up, let me just tell you ki humne abhi jaise aap log agar filhal you, if you haven't written any examination and if you're planning in the next year to go for the entrance examination, so we'll be discussing, you know, we have launched MCA ke liye humne ek बैच लॉन्च किया है, दैट इज़ नथिंग बट 2023-24 के लिए, ठीक है. सो आपको सभी इन सारे प्रोग्राम्स में आपको यू विल बी प्रोवाइडेड, यस, यू विल बी प्रोवाइडेड अबाउट द लाइव एंड क्लासरूम कोचिंग. यू विल बी आल्सो गिवन ई बुक्स, शॉर्टकट्स, डाउट्स, यू नो, डाउट क्लासेस रहेंगे अलग से, एंड रिकॉर्डेड वीडियोज विल बी प्रोवाइडेड टू यू. Along with that, topic test and mock test, WhatsApp groups, you know, everything, these things, all of these will be provided to you. So, aap queries, agar aapko kuch bhi inquiry karna hai, you can just call on to these numbers, you know. We had offline centers as well as at Dadar, Borivali and Vasai, okay. So, you can just visit our website which is mentioned over here, or you can also call onto the given mobile numbers mentioned here, okay. So do check out our website. Fine, yes. So let's get started with the first slot questions. Okay, okay, so see the questions which had appeared, jaise aap dekh sakte yahan pe, there were certain 4 to 5 questions which were from the C programs, okay. सो उन्होंने आपको क्वेश्चंस दिया था ऐसे कि जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे, सम दिस वाज द क्वेश्चन विच हैड अपीयर इन माय एग्जामिनेशन. तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि प्रोग्राम दिया है और जिसमें आपको आइडेंटिफाई करना है कि यू नो व्हाट विल बी द आउटपुट ऑफ दिस प्रोग्राम. सो एज आप यहाँ पे देख सकते हो कि दो वेरिएबल्स डिक्लेयर किया है, इंट ए यू नो 3 एंड ए इज इक्वल टू 3 एंड बी, ओके. सो हियर यू कैन सी कि इन दोनों का वैल्यू एक्चुअली एक्सचेंज हो रहा है. सो वंस यू रन दिस प्रोग्राम, द राइट आउटपुट फॉर दिस विल बी नथिंग बट जो वैल्यूज है, जैसे ए का 3 वैल्यू है और बी का 5 वैल्यू है, दैट विल बी स्वैप्ड, एंड हेंस द राइट आंसर फॉर दिस विल बी नथिंग बट ऑप्शन नंबर डी, 5 एंड 3, ओके. सो दिस इज द राइट आंसर. लेट्स जस्ट मूव अहेड फॉर द नेक्स्ट वन. सो इट्स अबाउट द डेटा स्ट्रक्चर्स. तो आप जैसे देख सकते हो कि स्टैक्स के अलावा दूसरे भी डेटा स्ट्रक्चर्स है, जैसे क्यू है, सर्कुलर क्यू है, यू नो. सो देर दे हैड आस्क्ड द क्वेश्चन कि स्टैक किस टाइप का डेटा स्ट्रक्चर है, ठीक है. जैसे आप देख सकते हो स्टैक इज लास्ट इन फर्स्ट आउट डेटा स्ट्रक्चर. सो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ओके. सो देर वर ऑल्सो सर्टन क्वेश्चन वेर यू नीडेड टू फाइंड आउट द एग्जैक्ट पोस्टफिक्स एक्सप्रेशन फॉर द गिवन एक्सप्रेशन. तो पोस्टफिक्स एक्सप्रेशंस के लिए वी नो कि हाउ टू सिंप्लीफाई दिस. सो राइट आंसर फॉर दिस इज नथिंग बट ऑप्शन नंबर ए.
देर आर सर्टन क्वेश्चन यू नो मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन जहाँ पे आपको फुल फॉर्म्स पूछा गया था. तो जैसे आप देख सकते हो कि ASCII स्टैंड्स फॉर वॉट. सो एज वेल एज फॉर दिस, जैसे यू नो हमने इस टाइप के क्वेश्चन वी हैड डन वेन वी हैड डिस्कस्ड इन द थियरी क्लासेस. सो ASCII इज नथिंग बट अमेरिकन स्टैंडर्ड कोड फॉर इंफॉर्मेशन इंटरचेंज. सो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए. ओके, एंड देन देर आर सर्टन क्वेश्चन फ्रॉम द ऑपरेटिंग सिस्टम्स एज वेल. जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे क्वेश्चन इज बेस्ड ऑन टू द रैंडम एक्सेस कैसे अचीव किया जा सकता है. तो रैंडम एक्सेस के लिए हमारे पास एफ सीक इज अ वन ऑफ द फंक्शन विच वी कैन यूटिलाइज. तो जिसमें हमें पॉइंटर पास करना पड़ता है ऑफसेट एंड फ्रॉम वेयर, लाइक वॉट विल बी द स्टार्टिंग पॉइंट. सो इफ यू जस्ट कंबाइंड अबाउट द थ्री वी विल बी गेटिंग द राइट आंसर एज नथिंग बट ऑप्शन नंबर ए. ठीक है, स्लॉट सी विल बी यू नो उज्ज्वला, श्योरली इट विल बी नोटिफाइड टू यू वंस यू नो समवन जस्ट वी गेट अप द डिटेल्स अबाउट दैट. सो इट विल बी प्रोवाइडेड. ठीक है, सो इन द नेक्स्ट क्वेश्चन वी हैव इट वॉज अबाउट अगेन अ डेटा स्ट्रक्चर दैट इज समथिंग विद डबली लिंक्ड लिस्ट. तो यहाँ पे आपको पूछा है कि डबली लिंक्ड लिस्ट में ईच नोड में कितने फील्ड्स रहते हैं, मैंडेटरी कितने फील्ड्स रहते हैं. सो वी नो दैट एवरी डबली लिंक लिस्ट में एटलीस्ट थ्री फील्ड्स विल बी देयर. सो राइट आंसर फॉर दिस इज नथिंग बट ऑप्शन नंबर थ्री, दैट्स नथिंग बट बी. ओके, एंड द नॉन लीनियर डेटा स्ट्रक्चर इज, तो नॉन लीनियर डेटा स्ट्रक्चर में से कौन सा रहेगा? ऑब्वियसली बाइनरी ट्री, जैसे आप देख सकते हैं लिंक लिस्ट, स्टैक एंड क्यू, ये सारे ही लीनियर डेटा स्ट्रक्चर है. वाइल एज बाइनरी ट्री विल बी द नथिंग बट इट विल बी द नॉन लीनियर डेटा स्ट्रक्चर. बाइनरी ट्री के लिए अगर एक एन ऑर्डर का बाइनरी ट्री है, सो हाउ मेनी कीज डज इट कंटेन? सो वी नो फॉर द राइट आंसर फॉर दिस इज नथिंग बट ऑप्शन नंबर वन, एन माइनस वन बाई टू. ओके, तो दीज मेनी नंबर ऑफ कीज आर इंक्लूडेड इन डिट. सो देर वर सर्टन क्वेश्चन ऑल्सो बेस्ड ऑन यू नो हाउ टू आइडेंटिफाई द बेस्ट केस एंड वर्स्ट केस कॉम्प्लेक्सिटी. सो देर वर ऑप्शन लाइक जैसे यू नो देर वर ऑप्शन रिगार्डिंग ऑन टू द सॉर्टिंग ऑलगोरिदम्स, जैसे हीप सॉर्ट, क्विक सॉर्ट, मर्ज सॉर्ट. सो आई डू नॉट एग्जैक्टली रिमेंबर द क्वेश्चन, बट यू जस्ट गो थ्रू इट एंड आइडेंटिफाई, यू जो जस्ट गो थ्रू द करस्पॉन्डिंग टाइम कॉम्प्लेक्सिटीज ऑफ ऑल ऑफ द ऑलगोरिदम्स. ऑल्सो हियर यू कैन सी देर वर सर्टन क्वेश्चन वेर दे हैड गिवन द एग्जैक्ट प्रोग्राम, सो एज टू फाइंड आउट द यू नो सर्टन टाइप्स ऑफ प्रोग्राम्स, जैसे फैक्टोरियल फाइंड आउट करने के लिए या फिर रिकर्सिव फंक्शंस फॉर फाइंडिंग फैक्टोरियल. So they had given four options where there were programs. So you need to identify कि उसमें से कौन सा exactly correct option है. Make sure guys, you know, you just go through the options very properly because सारे options बहुत ही closely similar थे. इन चारों options में से आपको एक सही option select करना है. तो you know such programs, such questions were there, almost 4 to 5 questions were there. Then we have the question where the time taken for the disk, you know, this is the question from the again operating system disk, disk ke liye desired sector tak rotate hone ke liye kitna time lagta hai. So we know that for this is nothing but you know the right answer for this is nothing but the seek time. And again in cases of resource allocation ki again this is a question from the operating systems only. Options ab aise hi aa gaye the apne college abhi change kiya. I did not get your question, Shivam. Can you please put it once again? ठीक है, हाँ, तो मैं resource allocation के बारे में discuss कर रही थी कि इसकी इसका answer रहेगा कि when there are no any cycles inside the resource allocation graph, that indicates that there is no any deadlock. Okay? So right answer for this 12 number is nothing but option number B. 13, अगेन ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था जिसमें आपको पूछा है कि गिवन ऑप्शंस में से कौन सा वैलिड आइडेंटिफायर नहीं. सो दिस इज यू नो फ्रॉम द सी बेसिक्स व्हाट हाउ डू वी पुट द आइडेंटिफायर, मतलब वेरिएबल नेम्स कैसे डिक्लेयर करते हैं. तो वी नो कि एक्चुअल वेरिएबल नेम कैसे डिक्लेयर किया जाता है, आइदर इट स्टार्ट्स विद द अंडरस्कोर और इट स्टार्ट्स विद द कैरेक्टर. तो आप जैसे देख सकते हो इसमें ऑप्शन नंबर सी जो है इट इज स्टार्टिंग विद अ नंबर, हेंस इट इज एन इनकरेक्ट ऑप्शन. ओके, ऑप्शन नंबर सी इज इनकरेक्ट. एंड देन वी हैव एग्जाम में भी आंसर के ऑप्शंस का सीक्वेंस सेम ही आया था क्या? मोर और द लेस सेम ही था. सो आई हैव ट्राइड टू मेंटेन द सेम सीक्वेंस. ओके, जंबल्ड हो सकता है ऑप्शंस इन बिटवीन, राइट? ठीक है, तो
क्वेश्चन नंबर 14, बैंकर्स एल्गोरिदम पे 3 to 4, यू नो एटलीस्ट 2 to 3 क्वेश्चन थे. तो अगेन यू नीड टू फोकस ऑन द ऑपरेटिंग सिस्टम्स. तो ऑपरेटिंग सिस्टम्स पे ऑलमोस्ट 4 क्वेश्चन थे जिसमें से बैंकर्स एल्गोरिदम रिलेटेड क्वेश्चन थे, ओके, या फिर डेडलॉक रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चन थे. तो आपको जस्ट गो थ्रू दिस बैंकर एल्गोरिदम वंस अगेन, यू नो. क्वेश्चन नंबर 15 हियर, अगेन इट्स रिलेटेड टू सी. तो सी में आपको पूछा है कि नल स्टेटमेंट कैसे इंडिकेट किया जाता है. सो वी नो दैट नल स्टेटमेंट विल बी ऑलवेज इंडिकेटेड विद अ सेमी कोलन, ठीक है. सो सी योर ऑप्शन नंबर बी विल बी द राइट आंसर. देन इट वॉज रिगार्डिंग फ्लिप फ्लॉप्स. तो फ्लिप फ्लॉप्स के लिए हमें पता है कि फ्लिप फ्लॉप ऑलवेज स्टोर्स 1 बीट ऑफ इन्फॉर्मेशन. सो राइट आंसर फॉर दिस इज नथिंग बट ऑप्शन नंबर ए, कि फ्लिप फ्लॉप स्टोर्स 1 बीट ऑफ इन्फॉर्मेशन. देन हियर अगेन एज आई टोल्ड यू कि बैंकर्स एल्गोरिदम एक्चुअली किसके लिए यूटिलाइज किया जाता है, कि बैंकर्स एल्गोरिदम विल बी यूटिलाइज फॉर एस टू प्रिवेंट द डेडलॉक्स. तो ऑपरेटिंग सिस्टम्स में जो डेडलॉक का सिचुएशन अपीयर होता है उसको स्टॉप करने के लिए बैंकर्स एल्गोरिदम यूटिलाइज किया जाता है. सो उसका राइट आंसर रहेगा टू प्रिवेंट द डेडलॉक्स. एंड फॉर द अगर डेडलॉक हैपन होता है तो वॉट आर द डिफरेंट कंडीशंस. सो एज यू कैन सी ऑल ऑफ द कंडीशंस विच हैव बीन मेंशनड हियर आर रिक्वायर्ड सो एज टू लाइक इन दो सिचुएशन डेडलॉक विल हैपन. येस एज आई टोल्ड यू कि जैसे देर वर ऑल्सो सर्टन क्वेश्चन फ्रॉम सी वेर दे हैड गिवन एक्चुअल होल लेंथ फुल प्रोग्राम इन द ऑप्शन. तो यहाँ पे 4 डिफरेंट ऑप्शन दिए थे इन क्वेश्चन के लिए जहाँ पे आपको एक रिकर्सिव एल्गोरिदम या रिकर्सिव फंक्शन लिखना था सो एज टू कैलकुलेट एन फैक्टोरियल, ठीक है. तो अगेन इफ दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन अपियर इन द एग्जामिनेशन मेक श्योर दैट यू गो थ्रू द ऑप्शन वेरी प्रॉपरली बिकॉज बहुत ही माइन्यूट से चेंजेस थे ऑप्शन में. तो आपको बहुत केयरफुली आइडेंटिफाई करके ऑप्शन राइट करना है क्योंकि प्रोग्राम लिखना नहीं है, प्रोग्राम दिया हुआ है ऑप्शन में. जस्ट यू नीड टू आइडेंटिफाई विच वन ऑफ देम इज राइट, ठीक है. तो क्वेश्चंस वर रिलेटेड टू एन फैक्टोरियल जैसे मैंने बताया था, और आर्मस्ट्रॉन्ग नंबर कौन सा होता है उसके लिए भी एल्गोरिदम उन्होंने पूछा था क्वेश्चन में. सो दीज वर द क्वेश्चंस फ्रॉम द स्लॉट 1 विच आई हैड अपियर्ड. नाउ इन द स्लॉट 2 सर्टन यू नो दीज टाइप ऑफ क्वेश्चंस वर देयर. So you can see here the first computers were programmed in which kind of language. So you know earlier we know that it was like first computers we used to, these type of questions were had appeared. So here you can see what are the options: assembly language, machine language, source code and object code. So we know that actually programming is done into the source code, right? So after that its corresponding object code will be created. देर वर सर्टन क्वेश्चन जहाँ पे आपको पूछा गया था कि हाउ डज अ स्मार्ट टर्मिनल डिफर्स फ्रॉम अ डम टर्मिनल. सो देर वर सर्टन ऑप्शन फॉर दैट. सो वी डू नॉट हैव फुल लेंथ ऑप्शन फॉर दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन. सो आप यहाँ पे देख सकते हो कि दीज आर द क्वेश्चन वेयर देर इज यू नो सिंपल, जस्ट रीड करना एंड अटेम्प्ट करना है इस हिसाब से. सो ग्रुपिंग एंड प्रोसेसिंग ऑफ ऑल द फॉर्म्स ऑफ द ट्रांजेक्शन एट अ वन टाइम इज कॉल्ड एज अ, so it is actually a batch processing. So again it's a question from the operating system. Then we have device drivers. So device drivers mein device drivers kis cheez ke liye utilize kiya jata hai. So device drivers are actually we know small and special purpose programs whenever we connect any external hardware device. So how it gets recognized with the computer, so that will be those are nothing but the special purpose program, theek hai. क्वेश्चन 5 नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं. द मेन पर्पज ऑफ द डेटाबेस मैनेजमेंट प्रोग्राम है. तो अगेन जहाँ ऐसा आप देख सकते हो कि यहाँ पे ऑप्शन एक ही दिया है, मतलब राइट आंसर यहाँ पे लिखा हुआ है. बट देर वर अगेन यू नो इट वर देर वर 2 to 3 4 ऑप्शन वर देर एंड यू नीड टू चूज आउट ऑफ दैट. सो यहाँ पे आप देख सकते हो कि इसका राइट आंसर है डेटाबेस मैनेजमेंट का एक्चुअली पर्पज रहता है टू स्टोर रिट्राइव एंड रन क्वेरीज ऑन टू द डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम. ओके सो नेक्स्ट क्वेश्चन इट इज रिगार्डिंग हार्डवेयर. सो आप देख सकते हो कि जैसे स्लॉट 2 में यू कैन एक्सपेक्ट द क्वेश्चंस आर रिलेटेड टू द इनपुट एंड आउटपुट एज वेल, मतलब कंप्यूटर बेसिक्स में जो हमने इनपुट डिवाइसेस आउटपुट डिवाइसेस के बारे में पढ़ा था. सो उसके रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस दिख रहे हैं हमें. तो पीस ऑफ हार्डवेयर दैट कन्वर्ट्स योर कंप्यूटर डिजिटल सिग्नल टू एनालॉग दैट कैन ट्रैवल ओवर अ टेलीफोन लाइन इज कॉल्ड एज व्हाट, ठीक है. सो वी नो कि मोडेम इज व्हाट, मोडेम इज नथिंग बट
मॉड्यूलेशन एंड डीमॉड्यूलेशन का एक कॉम्बिनेशन रहता है डिवाइस, जिसमें आपका डिजिटल सिग्नल एनालॉग में, एनालॉग सिग्नल डिजिटल में, दोनों केसेस हो सकता है. जैसे यहाँ पे पूछा है कि डिजिटल टू एनालॉग एंड इट शुड ट्रैवल ओवर टेलीफोन लाइन्स, सो दैट्स डन बाय द मॉडेम. ये क्वेश्चंस रिपीट होंगे कि नहीं, वी डू नॉट नो अबाउट दिस, राइट? सो वी आर जस्ट ट्राइंग, यू नो, वी आर letting you know what type of questions had appeared in the slot 1 and slot 2, so that will be beneficial and you can prepare according to that. ठीक है ना, आप आपका अपना प्रिपरेशन एक बार चेक कर सकते हो एंड जो भी जहाँ पे भी लैकिंग है यू कैन वर्क ऑन दैट एंड यू कैन प्रिपेयर वेल इफ यू आर गोइंग टू राइट एग्जामिनेशन नेक्स्ट, राइट? सो नेक्स्ट क्वेश्चन इज गोल ऑफ नॉर्मलाइजेशन इज टू वॉट. सो गोल ऑफ नॉर्मलाइजेशन इज नथिंग बट यू नो जो भी रिडेंडेंसी फैक्टर रहता है उसको रिड्यूस आउट करने के लिए, उसको मिनिमाइज करने के लिए वी यूज द नॉर्मलाइजेशन. देन वी हैव एन ऑपरेटिंग सिस्टम दैट कैन डू मल्टीटास्किंग. मतलब क्या होता है एग्जैक्टली? सो अगेन दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन वी हैड डन इन द यू नो क्लासरूम कोचिंग वेयर वी हैड डिस्कस व्हाट इज मल्टीटास्किंग. सो एक्चुअली मल्टीटास्किंग इज वेयर सेवरल प्रोग्राम्स विल बी ऑपरेटिंग कॉन्करेंटली, यू नो, एट द सेम टाइम सेवरल प्रोग्राम्स विल बी टेकिंग प्लेस. Next question is about the fetch and types of instructions that happen inside the computer. Again, this is from the computer basics part. So आप देख सकते हो यहाँ पे कि सबसे पहले first cycle हमेशा ही fetch cycle execute होता है, fetch and उसके बाद execute cycle execute होता है, right? तो fetch and execute ऐसा जो sequence है उसमें पहला cycle रहता है fetch. Then the next question is a central computer that holds collection of the data and programs for many PCs, workstations and other computers is, okay? So we know central computer jisme hamesha hi sara data save rahega and that will be as of one which is holding power for all of them is nothing but the server, okay? The simultaneous processing of two or more programs by the multiple processor is nothing but we know it is again, as you can see, these are all memory based questions, so right answer for this is multiprocessing. Computer uses dash number system to store and perform calculations. So we know the right answer for this is nothing but binary, because computer mein hamesha hi binary numbers will be utilized. Okay. Arithmetic operations. See, basically, is type ke questions ke liye there were certain symbols given into the options. So just this is a question from the C. तो आपको ऑपरेटर्स मतलब अगर ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है बिकॉज जहाँ पे आपको क्या आइडेंटिफाई करना है दिए हुए ऑप्शंस में से कौन सा अरिथमेटिक ऑपरेटर है, ठीक है, ये आइडेंटिफाई करना बहुत ही इजी है. हालांकि हमारे पास इसके राइट मतलब सारे ऑप्शंस अवेलेबल नहीं है, सो आई एम जस्ट राइटिंग आउट द राइट ऑप्शंस, ठीक है, जैसे एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लीकेशन, डिविजन. डिविजन में से स्लैश वाला विल बी द साइन एक्चुअली. तो ये सारे ही अरिथमेटिक ऑपरेटर्स हैं. क्वेश्चन में ऐसे अपीयर हुआ होगा कि अरिथमेटिक ऑपरेटर्स आर एंड अलॉन्ग विद दैट सर्टन सिम्बॉल्स वर गिवन. तो आपको आइडेंटिफाई या फिर चूज क्या करना है कि इसमें से एग्जैक्टली राइट अरिथमेटिक ऑपरेटर कौन सा है, ठीक है. सो अगेन दिस इज अ वेरी इजी क्वेश्चन, सी बेसिक से ये क्वेश्चन है, ठीक है. सो यू जस्ट गो थ्रू ऑल द ऑपरेटर्स एंड देन देयर साइंस कि कौन सा ऑपरेटर किस चीज के लिए यूटिलाइज किया जाता है. यस अरिथमेटिक के अलावा लॉजिकल है और रिलेशनल ऑपरेटर्स है. सो यू जस्ट गो थ्रू दीज लिस्ट ऑफ ऑपरेटर्स. विथ विच टूल्स एनी पार्ट ऑफ द डॉक्यूमेंट कैन बी सीन ऑन टू द स्क्रीन, ओके. तो आप स्क्रोल करके इसके करस्पॉन्डिंग पूरा जो डॉक्यूमेंट है वो आराम से व्यू कर सकते हो. अगेन इट्स वेरी इजी एंड कॉमन सेंस टाइप ऑफ क्वेश्चन. वट इज़ अ रिलेशनल डेटा बेस? सो रिलेशनल डेटा बेस इज नथिंग बट हियर वी विल बी डीलिंग विद द टेबल्स. A dash is unique name that gives you give to a file of information. It's nothing but the file name extension. It will always give what sort of information is stored inside it, okay. With the help of extension we'll be able to identify ki wo file exactly kiska hai, jaise .jpg .exe in file ki extension se hum identify karte ki wo kaun sa exactly file type hai. नेक्स्ट क्वेश्चन इज रिगार्डिंग द मेमोरी. सो मेमोरी अगेन इट फॉल्स इनटू द इनपुट आउटपुट सी बेसिक से क्वेश्चन है. तो वर्चुअल मेमोरी कौन सा है? वर्चुअल मेमोरी इज नथिंग बट दैट वन विच इट्स अवेलेबल ऑन टू द हार्ड डिस्क एंड दैट सीपीयू इज एक्चुअली यूजिंग इट एज इन द एक्सटेंडेड रैम फॉर्मेट, ठीक है. एंड द नेक्स्ट क्वेश्चन इज सिस्टम सॉफ्टवेयर. व्हाट इज इट एक्चुअली? सो इट इज द सेट ऑफ प्रोग्राम्स दैट एनेबल्स योर कंप्यूटर हार्डवेयर एंड डिवाइसेस डैश टू सॉफ्टवेयर टू वर्क टुगेदर, ठीक है. तो बेसिकली एप्लीकेशन
software is the one which will be combining all of these together so as to make the computer work properly. Okay, so these were the questions from the slot 1 and slot 2. So we have discussed, you know, all of these, and let us take any kind of doubts if you have, you know. तो आप देख सकते हो किस टाइप के क्वेश्चंस है. बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चंस है नहीं. कंप्यूटर सेक्शन आप आराम से यू नो अटेम्प्ट कर सकते हो इफ़ यू जस्ट प्रॉपरली फोकस ऑन टू द यू नो प्रिपरेशन. सो आई होप यू गाइज हैव यू नो रेडी एंड यू आर डन योर विद ऑल सॉर्ट्स ऑफ प्रिपरेशन वॉट एवर एग्जाम्स यू आर करेंटली राइटिंग अप. ओके या सो यू कैन लेट मी नो इफ यू हैव एनी काइंड ऑफ डाउट्स. यस पार्टिसिपेंट्स, यस स्टूडेंट्स, लेट मी नो. Any kind of doubts, students, here if you want to ask. ये बहुत जनरल जनरल क्वेश्चन से देखो यहाँ पे ना थियोरी मतलब एक बार जस्ट आपको रीड करना थियोरी सो यू विल बी एबल टू अटेम्प्ट दीज क्वेश्चन. ओके सो कंप्यूटर के क्वेश्चन में आपको ज़्यादा सोचना नहीं है, कुछ सॉल्व नहीं करना है. जैसे मैथ्स में या फिर रीजनिंग में हमें सॉल्व करने की नेसेसिटी होती है. सो जस्ट गो थ्रू द थियोरी पार्ट. You will be able to, you know, attempt it. Yes, yes, it's all right. You know, welcome. We'll be there for you for any kind of helps. ठीक है, तो again, as I told you, जैसे आप देख सकते हो कि आपको थोड़ा सा अंदाज़ा आ गया होगा कि C पे questions है, data, you know, data representation पे ज़्यादा questions नहीं थे. ज़्यादा क्वेश्चंस ऑपरेटिंग सिस्टम्स पे थे या फिर यू नो आप देख सकते हो बेसिक्स पे थे. ठीक है, नंबर सिस्टम्स में यस, नंबर सिस्टम से एक भी क्वेश्चन नहीं आया. यू नो वी वर एक्सपेक्टिंग कि इसमें से एटलीस्ट एक हाथ क्वेश्चन तो आना चाहिए. तो यू नो यू कैन जस्ट सो वी कांट प्रेडिक्ट कि एवरी टाइम एवरी स्लॉट में सेम आएगा. सो या वी वर एक्सपेक्टिंग कि नंबर सिस्टम से क्वेश्चन आएगा बट दैट डिडंट अपीयर. नंबर कन्वर्जन का नहीं था. यस द एग्जाम विच आई रोट मतलब मेरे स्लॉट में नंबर्स कन्वर्जन का एक भी क्वेश्चन नहीं था. एंड इवन इन द सेकेंड स्लॉट इट सीम्स कि इसमें भी नंबर कन्वर्जन का कोई क्वेश्चन नहीं था. यस इफ नो एनी डाउट्स गाइस. So shall we end this live stream? KMAP का कुछ क्वेश्चन नहीं आया. KMAP का कुछ भी क्वेश्चन नहीं आया था. Although they haven't mentioned in the syllabus as well, but still there were not any questions from the KMAP. कंप्यूटर आर्किटेक्चर से भी नहीं. देखो ये दो स्लॉट्स में जो जनरल क्वेश्चंस भी डिस्कस्ड देयर वर नॉट एनी काइंड ऑफ क्वेश्चंस फ्रॉम द आर्किटेक्चर एज वेल. एज यू कैन सी द फोकस वाज ऑन टू द सी, ऑन टू द बेसिक्स, ऑन टू द यू नो डेटा स्ट्रक्चर्स, अल्गोरिदम, सॉर्टिंग टेक्निक्स एंड डेटाबेस, फाइल हैंडलिंग, फाइल मैनेजमेंट, ऑपरेटिंग सिस्टम. ये सारे में से क्वेश्चंस ज़्यादातर दिख रहे हैं. और आप सेकेंड स्लॉट में भी देख सकते हो कि सेकेंड स्लॉट में भी थोड़े से मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस है. तो यू कैन यू नो प्रिपेयर अकॉर्डिंग टू दैट. जस्ट गो थ्रू यू नो द थ्योरी पार्ट. दैट विल बी डेफिनेटली गोइंग टू हेल्प यू आउट. यस यस ओके सो ऑल द बेस्ट गाइस. ओके so you will be at least getting the idea what sort of questions will be appearing from the computer section. So prepare accordingly and I wish you a very all the best for the upcoming examination. Right, again if anybody is there who is going to prepare for the upcoming in next year, you can just visit our website or you know, and also you can give us a call if you want to. Also you can join onto the live as well as offline online classes. Okay, so yes, thank you so much guys for the wonderful session. Have a great day. Have a great day ahead. Thank you so much.